Okay, we're ready to start. Somebody needs to confirm if you are able to see the screen, shared screen. Nazar aa rahi hai? Yes, sir. Okay, great. So, a very quick review of what we did last time. Last time we talked about random variables. And what is a random variable? Random variable is basically a mapping from a sample space, ye aapke paas sample space hai. So this sample space, and it has many different sample points. Yellow hai, blue hai, mapping from these sample points onto the real line, ye real line ke upar. This mapping is called a random variable. This is a random variable. And then associated with random variable, we talked about the probability mass functions. Probability mass function. What is a probability mass function or PMF? PMF completely specifies a random variable. Iska matlab hai ki ek random variable ke bare mein there is nothing more than the probability mass function. It gives you complete information about the random variable. Okay. Hota kya hai probability mass function? Probability mass function lists all possible values the random variable can take with non-zero probability, of course. Okay. So all possible values that this random variable can take and the associated probabilities. So example uski kya thi? Ke probability some random variable x takes a value 3 is equal to 0.2. Ye ek aapke paas point hai probability mass function ke andar se. Similarly, probability x taking a value 5, it's 0.71. Now, this is probability mass function. This guy here is probability mass function. Okay. And this probability mass function sums to 1. In sabko add karein, in sari probabilities ko aap add karein, to aapke paas 1 hona chahiye. 1 aana chahiye. Kyun 1 aana chahiye? Because your random variable will take certain value. Koi na koi value to lega. Kyunki random variable jo hai, wo sample space ko map kar raha hai number line ke upar, real line ke upar. Sample space mein se hume pata hai from earlier chapters ki exactly one event will occur. Ek event lazmi occur karega. Aur ek hi occur karega. Na ek se zyada occur kar sakte hai, na ek se kam occur kar sakte hai. Ek event lazmi occur karega. Ek outcome zarur occur karegi, not the event. Ek outcome zarur occur karegi, and that outcome will map onto some number. Theek hai? Chunke all of these outcomes, the probability that either of those outcomes appear is 1, which is the probability of the sample space. Iska matlab hai sample space to occur karni karni hai. Iska matlab ye hai ke real line ke upar aapko jitni bhi values possible mil rahi hain, their probabilities, the probabilities your random variable will take that value, this should sum up to 1. Because sample space mein se jo kuch occur karna hai, wo with probability 1, unki probabilities ko add kar dein, to probability 1 ban jaye. Theek hai? So, this is probability mass function, of a random variable. We saw a couple of examples as that. As well, lekin aaj kuch aur examples bhi karenge. And then we will also describe another function which is also associated with the random variable. And that function is called a distribution function. Distribution function. Or sometimes it is also, or most often it is called cumulative distribution function. CDF, cumulative distribution function. Naam se kya pata lagta hai? Cumulative ka matlab ki koi cheez accumulate ho rahi hai. Koi cheez accumulate ho rahi hai. So recall kare.
रिकॉल करें कि प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन क्या था. प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन हमने डिफाइन किया था कि प्रोबेबिलिटी एक्स टेक्स अ वैल्यू ए फॉर ऑल पॉसिबल वैल्यूज ऑफ ए, ठीक है, या ए की जगह पे अगर हम ये स्मॉल एक्स भी लिखना चाहें, स्मॉल एक्स भी लिख सकते हैं, स्मॉल एक्स की जगह पे स्मॉल डब्ल्यू भी लिखना चाहें वो भी लिख सकते हैं, यू नो एक्स टेकिंग वन ऑफ दोज पॉसिबल वैल्यूज, ठीक है. सो इसको हमने प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन को हमने प्लॉट कैसे किया था, इसको हमने ऐसे प्लॉट किया था कि हेयर यू हैव डब्ल्यू की जगह पे मैं एक्स यूज कर लेता हूँ. एज आई सेड कि ये आप कोई भी इसके अंदर ये स्मॉल ये वेरिएबल कोई भी यूज कर सकते हैं, स्मॉल एक्स, इट्स नॉट द रैंडम वेरिएबल. सो प्रोबेबिलिटी एक्स टेक्स दीज थ्री वैल्यूज, ये कुछ प्रोबेबिलिटी होगी, ये कुछ प्रोबेबिलिटी होगी और ये कुछ प्रोबेबिलिटी होगी, इन तीनों को अगर आप एड अप करें, द सम ऑफ दिस गाय प्लस दिस गाय प्लस दिस गाय, दिस शुड ऑलवेज बी इक्वल टू वन, इनकी जो समेशन है वो वन के बराबर होने चाहिए. सो प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन क्या हुआ कि प्रोबेबिलिटी दैट कैपिटल एक्स द रैंडम वेरिएबल कैपिटल एक्स टेक्स अ वैल्यू स्मॉल एक्स विच इज मे बी 3, 7 or 22, ठीक है, ये तीन वैल्यूज ये ले सकता है विद दीज प्रोबेबिलिटीज, ठीक है, ये जो रेड सर्कल मैंने किए हैं, दीज आर द प्रोबेबिलिटीज विद विच द रैंडम वेरिएबल कैन टेक द वैल्यू 3 and 7 and 22 रेस्पेक्टिवली, ठीक है, विद प्रोबेबिलिटी 3 वो कुछ वैल्यू लेगा. सो प्रोबेबिलिटी एक्स टेक्स अ वैल्यू एक्स, दिस वाज आवर प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन, ठीक है. और एक्स स्मॉल एक्स जो है वो क्या हो सकता है, वो 3 भी हो सकता है, 7 भी हो सकता है, 22 भी हो सकता है, इसके अलावा अगर कुछ होगा तो वो प्रोबेबिलिटी 0 होगी. सो फॉर एग्जांपल प्रोबेबिलिटी x takes a value 4, हमें पता है कि यहां से 4 तो वो वैल्यू ले ही नहीं रहा, तो दिस प्रोबेबिलिटी विल ऑलवेज बी 0, विल ऑलवेज बी 0. सो टेक्निकली प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन के अंदर सिर्फ वो वैल्यूज इंक्लूडेड होती हैं जिन पे वो नॉन जीरो होगा, जहां पे वो जीरो हो जाता है वो तो बाकी सब जीरो हो जाएगा, वो हम टेक्निकली इंक्लूड नहीं करते प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन के अंदर, ठीक है. बट इफ यू वांट टू स्पेसिफाई कि व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी x इज इक्वल टू 4, दैट विल बी zero, ठीक है. ये तो था probability mass function. What is CDF? Cumulative distribution function क्या है? कोई चीज accumulate हो रही है, कोई चीज जमा हो रही है. जमा होने का क्या मतलब है कि CDF इसकी definition है ये. This is the definition of CDF. The CDF is probability that x is less than or equal to x. Less than or equal to x, ठीक है. So जहां पे प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन को डिनोट करते हैं, इसको डिनोट करते हैं स्मॉल पी से डिनोट करते हैं और सबस्क्रिप्ट में उस रैंडम वेरिएबल का नाम लिख देते हैं और आगे उसके आर्गुमेंट में ये स्मॉल एक्स लिख देते हैं जिस भी वैल्यू पे कैलकुलेट करना हो. सो फॉर एग्जांपल दिस गाय हियर प्रोबेबिलिटी एक्स इज इक्वल टू 4 इज px4 व्हिच मींस दिस इज द प्रोबेबिलिटी एक्स टेक्स द वैल्यू 4. Also realize that x taking a value 4, this is an event. तो हमने event के साथ तो बहुत ज़्यादा खेला है. Chapter 2-3 के अंदर events की union ले सकते हैं, intersection ले सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं. So we can do the same thing with events that involve random variables. So for example, I can say probability x greater than 3 and x less than 9. So, इसका मतलब 3 और 9 के बीच में जो वैल्यूज हैं, अगर मुझे निकालनी है कि प्रोबेबिलिटी कि व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी x टेक्स अ वैल्यू बिटवीन 3 एंड 9, सो x ग्रेटर देन 3 एंड x लेस देन 9, सो दिस वुड बी द प्रोबेबिलिटी दैट x टेक्स अ वैल्यू बिटवीन 3 एंड 9. नाउ कमिंग बैक टू CDF, सो व्हाट इज CDF? CDF टेल्स यू व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी x टेक्स अ वैल्यू less than equal to small x. तो हम कुछ वैल्यूज असाइन कर देते हैं. लेट्स से मैं इसको कहता हूं कि ये 0.2 है, इसको कहते हैं ये 0.3 है और इसको कह देते हैं ये 0.5 है, ठीक है. सो लेट मी आस्क यू दिस क्वेश्चन, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी, पहले पीएमएफ लिखते हैं, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी x टेक्स अ वैल्यू 3? आंसर्स इन द चैट विंडो. पॉइंट टू, थैंक यू वेरी मच एवरीवन हु हैज रिस्पोंडेड. व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी x टेक्स अ वैल्यू of 5? Answers in the chat window. 0, 0. 5 wali value to nahi le raha. What is the probability? Is event ki probability kya hai
कि x takes a value 7. Answers in the chat window. It's 0.5. Very nice. And what is the probability x takes a value 22? This would be 0.3. Very nice. So this is probability mass function. Or ये जो zero probability वाली values हैं, this guy here, इसको हम यहाँ बीच में से erase भी कर देते हैं. ये useless है हमारे लिए. Probability mass function में ये add कर भी दें, तो it doesn't give you any information. Okay. So ये, oops, इसको हम यहाँ खींचते हैं. So this guy is called is the PMF of the random variable x. Okay, now let's look at the CDF and keep this definition in mind. ठीक है, so CDF जो है इसको denote करते हैं f capital से, not small p, capital f, subscript में is the same variable, random variable जो हम in question है जिसका CDF बता रहे हैं, and then evaluated at small x. So remember that this probability mass function and cumulative distribution function, these are functions. Aur function ka kya kaam hota hai ki ek input jayegi aur ek output niklegi. What is the input to this function? The input to this function is this guy 3 and the output is this guy 0.2. The input is 7, the output is 0.5, the input is 22 and the output is 0.3. ये यही function की definition है ना, कि function को एक box होता है function, उसमें आप एक value अंदर डालते हैं, एक value बाहर निकल जाती है. So for example एक square का function है, उसमें अगर 3 enter करेंगे तो 9 निकल आएगा, 4 enter करेंगे तो 16 निकल आएगा. So function यही काम करता है, ठीक है. So this is a function, probability mass function. CDF similarly is also a function. So fxx is probability that x is less than equal to x. Now I'm going to ask the question, what is the fx of 2? Answers in the chat window. Fx of 2. Probability x takes a value less than or equal to 2. Look at this graph. Iska probability mass function ke graph ko dekhte jayen. What is the probability x takes a value less than equal to 2? Well, वो 3 लेता है या 7 लेता है या 22 लेता है, 2 तो वैल्यू वो ले ही नहीं रहा भाई, ना 2 से छोटी कोई वैल्यू ले रहा है. सो दिस इज गोइंग टू बी 0, दिस इज गोइंग टू बी 0. थैंक यू एवरीवन हु रोट 0. नाउ व्हाट इज द CDF इवैल्यूएटेड एट fx of 3? आंसर्स इन द चैट विंडो इज गोइंग टू बी 0.2. And what is fx of 7? Less than equal to 7. So less than equal to 7, this would be probability that it takes the value 7 plus it takes the value 3, which is equal to 0.7. Thank you everyone. What is the probability that x is less than equal to 21? Fx of 21. It's also 0.7. क्यों? क्योंकि 22 नहीं अभी आया. 21 से छोटा-छोटा 7 और 3 हैं जो वो values ले सकता है with probabilities 0.5 and 0.2. So this would be 0.7. What is fx of 22? Fx of 22 is 1. Now I'm going to ask, what is fx of minus infinity? Answers in the chat window. 0. Very nice. And what is fx of plus infinity? Plus infinity is 1. The probability that the random variable takes a value less than equal to infinity? Well, it always takes a value less than equal to infinity because it takes only 3 values, 3, 7 and 22. Okay. So now, ye to humne plot dekh liya tha, probability mass function ka. Is probability mass function ke plot ko main yahan se capture karta hun. इसको यहां से कैप्चर करते हैं और इसको नीचे दोबारा प्लॉट कर देते हैं, ठीक है. इसके साथ साथ ही अब हम बनाते हैं सीडीएफ का ग्राफ.
this was px of x. CDF का जो ग्राफ है उसमें भी हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे स्मॉल x होगा, which is basically the input to the function and the output to the function is going to be plotted. So सबने मुझे ये कहा, सबने ये मुझे कहा, और at least you know some people said के minus infinity पे ये जीरो होता है, इसका मतलब जीरो आता गया, थ्री से छोटी छोटी जो भी वैल्यू होगी, fx2 भी जीरो है, ठीक है? So इसका मतलब है कि थ्री से छोटी छोटी जो भी वैल्यूज हैं वहां पे ये जीरो रहेगा, यहां तक जीरो रहेगा. Everyone is okay with that? यहां पे जीरो रहेगा, ठीक है? So this is CDF that I am plotting, fx of x, CDF. This is the same thing as probability capital X takes a value less than equal to small x. And when small x is less than 3, then this probability is 0. Now we notice that at small x is equal to 3, there is a jump of 0.2 because your random variable takes a value 3 with a probability 0.2. So ye graph kaisa lagega? Ye graph aisa lagega, yahan se ek 0.2 ka jump aayega aur is jump ke baad ye aap idhar chale jayenge. And now 7 तक ये इसी तरह चलता जाएगा और 7 पे जाके एक और जंप आएगा और वो जंप इसको कहां लेके चला जाएगा. I would like to write that. This value here is 0.2. probability fx of 4 is equal to 0.2, fx of 5 is also equal to 0.2. So ye 0.2 pe constant rahega, ya between 3 and 7 this will be constant. Okay, now 7 pe jo hai wo phir ek aur jump lagega aur uske baad ye phir dobara constant rahega. Now, what is this value? Answers in the chat window. Ye green arrow jo upar lagaya hai. What is this value? This value is 0.7. Kyun? Kyunki 7 ke upar ye jo jump laga hai, this jump is equal to this probability. Now we are talking about the probability capital X takes the value 7 is 0.5. What is the probability it takes a value less than equal to 7? Ye upar sab logon ne bataya tha ke this is 0.5 plus 2 because less than equal to 7 ke andar, इसीलिए उसको accumulate कहते हैं, cumulative कहते हैं. 7 के अंदर 7 से छोटी भी सब चीजें आ जाती हैं जिसमें 3 भी शामिल है, ठीक है? So 7 के ऊपर 0.5 है और 7 से छोटी जो है वो एक ही वैल्यू है, सिर्फ 3 जो रैंडम वेरिएबल ले सकता है उसकी प्रोबेबिलिटी होने की 0.2 है. So 0.5 plus 0.2 is 7. The jump is 0.5. The jump is 0.5. And here the jump is 0.2. The jump is 0.2. And then at 22 के ऊपर जाके एक और जंप लगने वाला है एंड दैट जंप इज गोइंग टू बी इक्वल टू व्हाटएवर दिस प्रोबेबिलिटी इज. ये जो आपकी ये प्रोबेबिलिटी है 0.3, इतना जंप लगेगा और ये 0.3. और उसके बाद फिर से कांस्टेंट, ठीक है? ये कांस्टेंट वैल्यू क्या है? व्हाट इज दिस कांस्टेंट वैल्यू? आंसर्स इन द चैट विंडो. इज वन. Okay. So ye jo hai ye universally true cheeze hai ke fx of minus infinity is 0 and CDF evaluated at plus infinity is 1 for every random variable in the world. Koi bhi random variable ho uske liye ye cheeze true hongi, not just for this random variable. Ye jo specifically beech mein ye cheez bani hai, ye is specific random variable ke liye hai, lekin ye minus infinity pe jo cheez hai aur plus infinity pe jo cheez hai, this is going to be true for any random variable. Why? Because any random variable taking a value less than equal to minus infinity is 0. Any random variable taking a value less than equal to plus infinity, 100% chance hai ke wo plus infinity se kam value lega. So it's always going to be 1, always going to be 0 at plus infinity and minus infinity respectively for every random variable. Remember, humne last time
कुछ टाइप्स ऑफ रैंडम वेरिएबल भी पढ़ी थी। ये तो अब हमने डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल की एग्जांपल दी है ना, जिसमें सिर्फ वो तीन ही पॉजिटिव, तीन ही वैल्यूज ले सकता है, 3, 7 and 22, नॉट अ कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज बिटवीन 3 and 7। अगर कंटिन्यूम ऑफ वैल्यूज भी ले, यानी लाइफ टाइम ऑफ अ बल्ब हो या टाइम वेटिंग इन अ पीडीसी लाइन हो, दैट रैंडम वेरिएबल, जो कंटिन्यूस रैंडम वेरिएबल होगा, जिसकी एग्जांपल हमने लास्ट टाइम की थी, दैट रैंडम वेरिएबल will also have this property that the CDF at minus infinity will be 0 and the CDF at plus infinity would be equal to 1, would be equal to 1. ठीक है? और ये जो jumps लग रही हैं यहाँ पे बीच में, this jump of 0.5, this jump of 0.2 and another jump of 0.3, these jumps are equivalent to the PMF values. ये देखें 0.2 की probability है, उसकी 0.2 की probability थी, 0.2 की प्रोबेबिलिटी थी कि वो वैल्यू 3 लेगा, 7 पे 0.5 एंड 22 पे 0.3। सो दिस इज हाउ यू कैन ऑब्टेन द पीएमएफ फ्रॉम सीडीएफ। पीएमएफ सीडीएफ से आप ऑब्टेन कर सकते हैं। देख, नाउ इफ यू लुक एट इट, जो इंफॉर्मेशन पीएमएफ में है वही सारी की सारी मुझे सीडीएफ से मिल जाती है, और जो इंफॉर्मेशन सीडीएफ में है वही सारी की सारी मुझे पीएमएफ से मिल जाती है। सो ईदर सीडीएफ और PMF both have exactly same information about the random variable X, about the random variable. Either of them completely specifies the random variable. यानी रैंडम वेरिएबल की के बारे में, उसकी जिंदगी के बारे में और कुछ नहीं पता, और कुछ जरूरत ही नहीं है। एवरीथिंग इज नोन बाय, इफ यू नो द पीएमएफ यू नो एवरीथिंग अबाउट द रैंडम वेरिएबल, इफ यू नो द सीडीएफ यू नो एवरीथिंग अबाउट द रैंडम वेरिएबल। ओके, सो नाउ वी विल लुक एट एन एग्जाम्पल, अनदर एग्जाम्पल, हाउ टू गेट सीडीएफ फ्रॉम पीएमएफ, सीडीएफ from PMF and vice versa. CDF from PMF and vice versa. So ये एक और example ले लेते हैं कि you have a PMF जिसमें ये random variable है जो ये चार values ले सकता है, 1, 2, 3 and 4 with probabilities 1/2, with probability 1/4, with probability 1/8 and with probability 1/8. सबसे पहले, is this a PMF? Yes or no? Answers in the chat window. X. And is this PXX? Is this a possible PMF? Yes, this is a possible PMF. Why? Answer. Why is this a PMF? Because the summation of PXX over all X is equal to 1. That's all we needed. This is a PMF. That's all we needed. And no negative value. All PXX greater than equal to 0. Negative nahi ho sakti probability. Of course, अगर negative हो गई probability, तो वो PMF नहीं होगा, ये सारे positive numbers हैं और आपके पास हैं। So, now let me try to find the CDF. Okay. Sir, CDF. What do you mean by negative probability? So ये आपके पास PMF इस तरह का नहीं हो सकता कि ये एक 1/2 आए और यहाँ पे कुछ आपके पास -1/4 आए, because this is the probability, हमने ये कहा था कि this is the probability x takes a value 2, ये -1/4, probability can never be negative, axiom 1 से, ठीक है, probability negative नहीं हो सकती, so this cannot be a PMF, ठीक है? Okay, तो मतलब there can never be a case where probability is negative. There will never be a case. We know that probability can never be negative from the axioms in chapter 2 or 3 जो हमने पहले किए, ठीक है? Thank you. Okay. Yes, thank you. So,
you are welcome. So probability, we are interested in finding the CDF. Okay, let's find the CDF. So ek to bada aasan sa tarika hai ki hum jo hai wo simple ye kare ki yahan se tak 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 हमें पता है कि ये 1, 2, 3, 4 और PMF से CDF निकालना हो तो ये मुझे पता है कि ये माइनस इनफिनिटी पे जीरो होना चाहिए, माइनस इनफिनिटी पे जीरो होना चाहिए. फिर एक जंप लगेगी, कितनी जंप लगेगी, 1/2 की जंप लगेगी. ये 1/2 की आपके पास जंप आएगी और 1/2 की जंप के बाद यू विल रीच हियर. ठीक है, एंड देन एक और जंप आएगी, एंड देन एक और जंप आएगी, एंड देन एक और जंप आएगी. ठीक है, आपके पास ये 1 पहुंच जाएगा. व्हाट इज दिस वैल्यू हियर जो एरो से मैंने लगाई हुई है. आंसर्स इन द चैट विंडो. दिस वुड बी 7/8. व्हाई? बिकॉज दिस जंप इज 1/8. दिस जंप इज आल्सो 1/8. दिस जंप हियर इज 1/4. ओके, so so very easy to get the CDF from the PMF. values bhi dekhte hain, values bhi dekhte hain. What is the probability x is less than 1? X is less than 1. Answers in the chat window. Less than 1 is 0. Probability x is less than equal to 1 is equal to, answers in the chat window. This is 1/2. This is 1/2. So very important to understand, very important to notice ke ye dono jo cheeze hain, ek probability x less than 1 hai, dusri probability x less than equal to 1 hai. To iske andar wo x is equal to 1 wala element bhi aa jata hai jo second wali cheez hai. This is your CDF. This is your CDF. This is not CDF. This is not CDF. X less than 1 is not the definition of CDF. कुछ और फंक्शन आप डिफाइन कर सकते हैं उससे, लेकिन CDF ऐसे नहीं डिफाइन होता. ओके, नाउ व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट एक्स टेक्स अ वैल्यू लेस देन 2? आंसर्स इन द चैट विंडो. लेस देन 2, लेस देन 2. इब्राहिम, अबीहा, सोलेहा, 1/2, या थैंक यू वेरी मच, 1/2, लेस देन 2. लेस देन 2 का मतलब है कि 2 से छोटा छोटा रहना है, हैं? इस तरफ रहना है. 2 के इक्वल नहीं होना, अभी 2 के इक्वल नहीं है. 2 के इक्वल हो गए तो एक और चीज है. 2 के इक्वल अगर हो जाए तो प्रोबेबिलिटी एक्स लेस देन इक्वल टू 2, व्हाट इज दैट प्रोबेबिलिटी? दैट वुड बी, यस, 3/4. थैंक यू वेरी मच. क्योंकि अब इसमें प्रोबेबिलिटी एक्स लेस देन 2 का मतलब है x is equal to 2 or x is less than 2. x is equal to 2 or less, x less than 2. ठीक है? So x is equal to 2 is 0.25, which is 1/4. और less than 2 जो है is probability 1/2. इन दोनों को अगर आप add करें, because these are mutually exclusive events. x taking a value 2 and x taking a value less than 2, mutually exclusive. So this would be probability x is equal to 2 plus the probability x is less than 2. Okay, and this is 1/4 plus 1/2, which is this 3/4. So isme clarity aa gayi ki how do you get the CDF from PMF and how do you get the PMF from CDF. So how do you get the PMF from CDF? Isi ko reverse kar le. ये जितनी जंप्स आ रही हैं उतने आपके पास ये बार्स आ जाएंगे, वो वैल्यूज आ जाएंगी. सो शुड बी वेरी इजी टू गेट द सीडीएफ फ्रॉम पीएमएफ एंड पीएमएफ फ्रॉम सीडीएफ. ओके, सो द सीडीएफ ऑफ अ डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल विल ऑलवेज हैव दीज कांस्टेंट सेगमेंट्स. ये कांस्टेंट ही रहेगा हर वक्त, हर बार ये देखें कांस्टेंट कांस्टेंट ही आ रहा है. ये भी कांस्टेंट है, फिर ये भी कांस्टेंट है, फिर ये भी कांस्टेंट है, फिर ये भी कांस्टेंट है, एंड दिस आल्सो कांस्टेंट. ये हमेशा इसी तरह रहेगा. एंड सीडीएफ हैज सर्टेन प्रॉपर्टीज एज वेल. जो प्रॉपर्टीज क्या हैं वो मैं यहां पर लिख देता हूं. प्रॉपर्टीज ऑफ सीडीएफ, प्रॉपर्टीज ऑफ सीडीएफ, ये बुक में भी दी हुई है इन अ लेटर सेक्शन, लेकिन हम इसको पहले ही कर लेते हैं.
ये चैप्टर में काफी आगे जाके उसने CDF की प्रॉपर्टीज दी, आई डोंट नो व्हाई, सो इट इज बेस्ट टू डिस्क्राइब दोज हियर. सो वन इज कि एफ इज नॉन डिक्रीजिंग, एफ इज नॉन डिक्रीजिंग. व्हाई? क्योंकि आप और प्रोबेबिलिटीज ऐड करते जा रहे हैं, उसमें एक्यूमुलेट करते जा रहे हैं. एंड सिंस द प्रोबेबिलिटीज आर नेवर नेगेटिव, यू विल ऑलवेज हैव एफ एज नॉन डिक्रीजिंग. इसका ये मतलब नहीं है कि इंक्रीजिंग होगा, जरूरी नहीं है कि वो इंक्रीजिंग हो, वो कांस्टेंट भी रह सकता है. और हमने देखा है कि वो तो बहुत देर कांस्टेंट ही रहता है, फिर ये जंप्स आते हैं उसके अंदर, बहुत देर कांस्टेंट रहता है, फिर एक जंप आता है, फिर कांस्टेंट रहता है, फिर जंप आता है. सो इट्स ऑलवेज नॉन डिक्रीजिंग. व्हाट दैट मींस इज कि इफ ए इज लेस देन बी, स्मॉल ए स्मॉल बी दो नंबर्स हैं, इज लेस देन बी, देन एफ ऑफ ए विल बी लेस देन और इक्वल टू एफ ऑफ बी. F of A will be less than or equal to F of B. Not strictly less than. यहाँ पर notice करें कि यहाँ पर मैंने A less than B लिया है, लेकिन यहाँ पे F of A less than equal to F of B लिया है, because this is non-decreasing. अगर strictly decreasing होता तो फिर ये less than equal to ना होता और यहाँ पर भी less than होता. दूसरी properties की क्या है? दूसरी property ये है कि limit b going to infinity f of b is equal to, अब यहां पे मैंने सबस्क्रिप्ट नहीं लिखा, क्यों? क्योंकि मैंने कोई रैंडम वेरिएबल अभी इन क्वेश्चन है ही नहीं, हर रैंडम वेरिएबल के लिए ये एप्लीकेबल होगा, ठीक है? सो f of b this will be equal to 1. एंड सिमिलरली लिमिट b going to minus infinity f of b is going to be 0. एंड द फोर्थ प्रॉपर्टी, बस चार ही प्रॉपर्टीज हैं, एंड द फोर्थ प्रॉपर्टी इज दैट के एफ द फंक्शन एफ डॉट इज राइट कंटिन्यूअस, इज राइट कंटिन्यूअस. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर मैं आपसे पूछूं कि what is the value of the function at 2, तो 2 के ऊपर जो वैल्यू आएगी वो ये लेफ्ट वाली नहीं आएगी, वो ये राइट वाली वैल्यू आएगी. एफ एक्स ऑफ 2 इज 1/2 + 1/4 = 3/4. एफ एक्स ऑफ 2 इज 3/4. दिस इज एफ एक्स ऑफ 2. दिस इज एफ एक्स ऑफ 2. सो दिस इज व्हाट वी मीन बाय राइट कंटिन्यूअस. देयर इज अ मैथमेटिकल डेफिनेशन फॉर दैट एज वेल, जिसके लिए किताब देख लें, जिसकी वजह से शायद उसने ये पोस्टपोन करके चैप्टर के आखिर में ले गया. बट रियली राइट कंटिन्यूअस का ये मतलब है कि अगर मैं 2 पे वैल्यू ले रहा हूं तो 2 पे वो वाली वैल्यू है जो इस ग्राफ में आपको ये राइट साइड से कंटिन्यूटी देती है, ठीक है? नाउ हाउ डू यू फाइंड प्रोबेबिलिटीज यूजिंग सीडीएफ. सो सबसे पहले कि प्रोबेबिलिटी एक्स इज less than equal to b, this is fx of b, this is fx of b, ye to definition hai, by definition, okay. What is probability x is less than b, aur humne ye notice kiya tha ye dono barabar nahi ho sakti, theek hai, ye humne notice kiya tha upar, at least discrete random variable ke liye ye barabar nahi hai. So, ये हमने नोटिस किया था कि प्रोबेबिलिटी x लेस देन 1 जो 0 थी, x लेस देन इक्वल टू 1 1/2 थी, x लेस देन 2 1/2 थी, लेकिन x लेस देन इक्वल टू 2 में वो इक्वल टू 2 वाली प्रोबेबिलिटी जो थी वो 1/4 एक ऐड हो गई थी, तो इसलिए ये 3/4 आ गया था, ठीक है? सो नाउ आई एम आस्किंग कि व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी x लेस देन इक्वल टू b, दिस इज योर CDF बाय डेफिनेशन. व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी x लेस देन b? नाउ इसके लिए मैं ये एक ग्राफ यहां पे बनाते हैं, ये ग्राफ ऐसे बनाते हैं, ठीक है? एंड लेट्स से दिस इज पॉइंट बी, पॉइंट बी के ऊपर ये आपका CDF चलता हुआ आ रहा है, और पॉइंट बी के ऊपर कुछ जंप लगती है, और ये जंप लगा के CDF इधर चला जाता है, एंड दिस डेल्टा हियर इज PXB इज PMF, ठीक है? नाउ द वैल्यू हियर इज FXB. Okay. Now, I'm interested in finding out the probability x less than b. X less than b is this one guy. This is the probability x less than b.
this number here. This number here, this is the probability that X is less than B. This number here is the probability less than equal to B. ठीक है, तो दोनों में डिस्टेंस डिफरेंस है, वो कितना डिफरेंस है वो जो भी पीएमएफ आपको बताता है, जो भी पीएमएफ आपको बताता है. सो हाउ डू यू फाइंड दिस प्रोबेबिलिटी, हाउ डू यू फाइंड दिस प्रोबेबिलिटी इन टर्म्स ऑफ सीडीएफ प्रोबेबिलिटीज यूजिंग सीडीएफ. नॉर्मली क्या होगा, नॉर्मली हमें एक सीडीएफ दिया हुआ होगा या पीएमएफ दिया हुआ होगा. ओके, सो जब भी आपको सीडीएफ दिया हुआ होगा तो आपसे कहेंगे कि कुछ प्रोबेबिलिटीज बताएं. We will ask you some probability questions. So this is a probability question that you can answer directly by reading from the CDF graph. ये वाला जो question है, दूसरा वाला question, this question you will have difficulty answering by just looking at the CDF graph. Directly वहाँ से read नहीं कर सकते, कुछ थोड़ा सा magic करना पड़ेगा. And that magic is very simple. Less than B का मतलब है, हम इसमें ये करते हैं कि हम कहते हैं कि let me just equate this with probability that X is less than equal to B minus 1 over N. X less than equal to B minus 1 over N. ये मैं क्यों कर रहा हूं, ये मैंने किस लिए कर दिया है, ये मैंने इसलिए कर दिया है कि ताकि ये मैं 1 over N को इतना छोटा रखते हैं कि ये B से थोड़ा सा छोटा हो जाए, और ये लेफ्ट से अप्रोच करे एंड टेक द लिमिट एन गोइंग टू इंफिनिटी. बट दैट मींस इज कि आपने यहाँ पे बी से एक छोटी वैल्यू के ऊपर आप सी डी एफ मालूम कर रहे हैं. यहाँ बी से छोटी वैल्यू, ये बी है आपके पास एंड ये बी से छोटी वैल्यू है, उनके ऊपर आप सी डी एफ मालूम कर रहे हैं. कितनी छोटी वैल्यू हो, इतनी छोटी वैल्यू हो कि विच इज अप्रोचिंग बी, दिस वैल्यू इज B minus 1 over N is approaching B from the left. Okay? So this is the probability that limit N going to infinity X less than equal to B minus 1 over N. यहाँ पे आप देखें हमने ये क्या किया कि हमने इसको less than equal to में convert कर दिया. कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि हम B पे अभी पहुंचे नहीं है, B से थोड़ा सा पीछे हैं, B से थोड़ा सा नीचे हैं यहाँ पे. ठीक है, सो नाउ दिस कैन बी रिटन एज लिमिट एन गोइंग टू इंफिनिटी प्रोबेबिलिटी X लेस देन इक्वल टू B माइनस वन ओवर एन. ये सारा क्यों किया, ये इसलिए किया है कि ये जो आप प्रोबेबिलिटी आपके पास लिखी हुई है X less than equal to B minus 1 over N. यही तो definition है CDF की. X less than B is not the definition of CDF. CDF की definition के अंदर आता है, CDF की definition में आता है X less than equal to something. X less than something is not the definition of CDF. X less than equal to something is the definition of CDF. So this would be equal to limit N going to infinity capital F X of B minus 1 over N. इसका क्या मतलब है? ये हमने ये एक mathematical step तो कर लिया है, but in simple word what this means is कि आपसे अगर कोई पूछ रहा है कि what is the probability X less than equal to B, सीधा CDF के graph से पढ़ लें. ठीक है, and that is this number here. ठीक है, अगर कोई आपसे पूछ रहा है कि what is the probability x less than b, not less than equal to b, तो फिर हम CDF के ग्राफ से फिर पढ़ सकते हैं, लेकिन कहां से पढ़नी है f x of b minus 1 over n, something which is very close to b because n goes to infinity, but slightly smaller than b, very slightly smaller than b, which is this guy here. और यही हमें नजर आ रहा है ग्राफ से कि दिस शुड बी इक्वल टू द प्रोबेबिलिटी x less than b. ओके, सर एक चीज पूछनी थी. जी पूछे सर. हम ये लिमिट जो है वो p में से पुल आउट क्यों कर सकते हैं, इसको जरा एक्सप्लेन कर सकते हैं?
यार ये लिमिट्स वाले कोर्स से करेंगे, लेकिन लिमिट की जो ऑपरेशन है ये आपने एक जगह पे लिमिट लेनी है तो वो प्रोबेबिलिटी से हम बाहर निकाल सकते हैं. कोई भी आपने प्रोबेबिलिटी इज अ मैपिंग, प्रोबेबिलिटी इटसेल्फ इज अ मैपिंग फ्रॉम द सैंपल स्पेस टू द नंबर्स, और वो नंबर्स वहां पे प्रोबेबिलिटी होती हैं. सो उस मैपिंग के अंदर से हम लिमिट को बाहर निकाल सकते हैं एज लॉन्ग एज इट डजंट चेंज एनीथिंग. ठीक है, यहां पर देखेंगे इसको बाहर निकालने से कोई एन अंदर नहीं जा रहा उसके. So this probability is not dependent upon n. So मैं इसका जो order change कर सकता हूँ, ठीक है? सर भी सर. So now what is the probability x is greater than b? ये भी आपसे सवाल पूछा जा सकता है. What is the probability x greater than b? और आपसे कहेंगे आपके पास ये CDF का graph दिया हुआ है. अब CDF के graph से बताएं. CDF के graph से अगर आपने बताना हो what is the probability x greater than b, this is the same as 1 minus probability x less than equal to b. ye equal to bahut important hai yahan pe, x less than equal to b. theek hai, so x greater than b ka matlab hai b se badi wali values, b included nahi hai. so usme se hum 1 mein se minus kar denge x less than equal to b, b wali value and anything less than b, un sab ko exclude kar denge. so this would be your, this would be, now you can answer this question about probability, probability x greater than b. ye humne probabilities using cdf malum karni thi, ki cdf ka graph diya hua hai aur ye various different question puche ja rahe hain probability ke bare mein. so this would be 1 minus fx of b by definition of the cdf. सर ऊपर में मेरा एक क्वेश्चन है कि ये जो लेस देन बी है तो इसके लिए हम लिमिट अप्लाई क्यों कर रहे हैं, हम ऐसे क्यों नहीं देख रहे कि बी पे जंप आ रहा है तो बी से जो भी वैल्यू लेस होगी वो जंप से नीचे वाली वैल्यू ही होगी. तो हम ये क्लॉज आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, हम ऐसे ही देखेंगे, हम ग्राफ से डायरेक्टली ही देखेंगे कि ये बी से नीचे वाली वैल्यू है वो हम देख लें यहाँ ग्राफ से. ये सिर्फ उसको जो है मैथमेटिकली बताने के लिए आपको किया है सर. लेकिन ये वेरी क्लोजर इसका कांसेप्ट क्यों अप्लाई करें लिमिट का, मतलब अगर ज्यादा करीब ना भी हो तब भी तो ठीक है क्योंकि ज्यादा करीब इसलिए करना जरूरी है क्योंकि आपको पता नहीं है कि ये बी है और यहां पर ए है फॉर एग्जाम्पल. सो बी के ऊपर एक जंप लगता है, ठीक है, और लेट्स से कि फिर ए के ऊपर भी एक जंप लगता है. आपको ये नहीं पता ए और बी कितना नजदीक है, हो सकता है ए और बी बहुत ही नजदीक हो, इसलिए आपको वो लिमिट लेनी जरूरी है. ये हो सकता है कि बी जो है वो 5 हो और ए जो है वो 4.99999 बहुत सारा इस तरह चल रहा हो, ठीक है, इसलिए जो है वो लिमिट लेनी जो है वो बहुत जरूरी है. सिर्फ लेस देन बी अगर मैं कर दूंगा तो वो तो काम नहीं चलेगा, वो तो इसलिए नहीं काम चलेगा बी से छोटा जो है वो तो b माइनस 7 भी b से छोटा है, लेकिन वहां पे हो सकता है 4 जंपे और लग चुकी हो, ठीक है. सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि ये आप लिमिट लेके इसको करेंगे. सो व्हाट यू आर सेइंग इज कि प्रोबेबिलिटी x लेस देन b इज, फिगर से तो हमें नजर आ रहा है कि ये वाली चीज है, लेकिन हमें ये थोड़ी पता है कि ये एक जंप के बिल्कुल ही साथ एक और जंप भी होती. अगर एक और भी जंप होती तो फिर क्या करते. So, इसलिए जो है वो लिमिट लेना जो है वो बहुत जरूरी है. सो तीसरा चौथा जो इसके अंदर है क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी का, कोई आपसे पूछ सकता है व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी योर रैंडम वेरिएबल एक्स इज ग्रेटर देन ए बट लेस देन इक्वल टू बी, लेस देन इक्वल टू बी, ग्रेटर देन ए एंड लेस देन इक्वल टू बी, ग्रेटर देन ए एंड लेस देन इक्वल टू बी. इसका मतलब है कि वो प्रोबेबिलिटीज मालूम करनी है जो ग्रेटर देन ए मींस कि ये वाला रीजन, ठीक है, एंड लेस देन इक्वल टू बी, इसका मतलब है कि ये वाला रीजन यहां इसको इंक्लूड करके, ठीक है. सो दिस वुड बी एफ ऑफ बी, उप्स, एफ ऑफ बी माइनस एफ ऑफ ए, एफ ऑफ बी माइनस एफ ऑफ ए, एफ ऑफ बी इज दिस गाय और एफ ऑफ ए इज दिस गाय, ठीक है. इन दोनों के दरमियान ये जो डिस्टेंस है एफ ऑफ बी माइनस एफ एक्स ऑफ ए,
this is your probability. X is greater than A. ये इसको underline नहीं करना चाहिए वरना ऐसा लगेगा कि ये less than equal to है. So ये less than का sign है और ये less than equal to का sign है. Very very important to realize. और इसी तरह बहुत सारे सवाल औरों के जवाब भी दे सकते हैं जो कुछ हम होमवर्क के लिए करेंगे जिसके लिए आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा. X less than A less than B इस तरह का सवाल पूछा जा सकता है और and so on and so forth. ठीक है या do it at home. Homework. ये हमने homework में एक दो सवाल दिए हुए भी हैं इसमें. So now I'm going to talk about an example of a continuous random variable. In fact, example is of a random variable that is not discrete. इसका ये मतलब नहीं है कि वो continuous है. इसका ये मतलब है कि वो discrete और continuous का mix भी हो सकता है. वो अभी आपको बताते हैं कैसे. So let's say CDF rules and properties still apply. वो सारी की सारी उसी तरह से apply होती है. Probability mass function नहीं apply होगा. Probability mass function continuous random variable का define नहीं होगा. There is a way to define that. इस course के अंदर हम कोशिश करेंगे कि उसको नहीं define करें. ठीक है. But what I mean by that it will become clear when we go to chapter 5. Uske liye thoda ek do hafte wait karna padega. So now let's take a look at this example. Ki ye aapke paas ek CDF graph diya hua hai. This is a CDF, which means this is the probability that x is less than equal to small x. And what is small x? Small x is the value along the horizontal axis. Small x is the value around the horizontal axis. So let's say aapke paas ye is tarah ka graph hai. Let's say okay, you have 1, 2, and 3. Okay, and let's say ye 1/2. Yeah. Now this is not a jump. This is not a jump. So isse hi hame pata chal gaya ki ye x can take the value. Many values between 0 and 1. 0 aur 1 ke beech mein wo ek infinite values hai, wo sab ki sab le sakta hai. It can take a value of 1. It can take a value of 1 with certain probability, which is given by this jump. Let's say this is 2/3. 2 ke upar, let's say, ek aur jump aata hai. And let's say 3 ke upar, phir ek aur jump aata hai. Let's say this is 11/12. And let's say this is 1. Ye 1 aa gaya aapke paas. So what is the probability x is equal to 3? Ye kaun batayega? Jaldi se bata de. X is equal to 3. Answers in the chat window. X is equal to 3 is equal to this jump. And this jump is 1 minus 11/12, which is 1/12. So probability x is less than equal to 3. Answers in the chat window. Ahmed Zubair keh rahe hain 1. Baaki sab bhi keh rahe hain 1. Oh yes, we know x takes a value less than equal to 3. X takes a value less than equal to 3. 3 se upar koi value nahi le raha wo. Theek hai. And what is the probability graph pe dekh ke, what is the probability x is equal to 1. X is equal to 1. Answers in the chat window. 1/6. Jisne bhi kaha 1/6, very good. 1/6. So this is actually 1/6. This is 1/6. Ye 1/6 ka jump hai. Lekin ye hum show karenge ye kaise. Iske liye thoda sa wait karte hain.
ठीक है. इससे पहले एक और आसान चीज पूछते हैं. सबसे पहले ये बताएं कि व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी एक्स इज इक्वल टू 3 भी बता दिया, लेस देन इक्वल टू 3 भी बता दिया, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी एक्स इज लेस देन 3. लेस देन 3 क्या होगी? इससे डायरेक्ट ही आपके पास जवाब निकल आता है, इससे डायरेक्ट ही आपके पास जवाब निकल आता है कि x is equal to 3 is 1 over 12, less than equal to 3 is 1. So probability x less than 3 would be equal to 1 minus 1 over 12, which is 11 over 12. ठीक है, ये तो हमने बता दिया. लेकिन ऊपर जो हमने लिमिट शिमिट वाली चीज की थी, जो हमने कहा था कि ये probability x less than b जो होगा, this would be limit fx b minus 1 over n. जरा ये अप्लाई करके देखते हैं. ठीक है, so ये जो है, ये जो है, ये हमें लगता है कि ये ठीक है, लेकिन वो लिमिट चीज अप्लाई करके देखते हैं. लिमिट एन गोइंग टू इंफिनिटी प्रोबेबिलिटी एफ एक्स बी माइनस वन ओवर एन, थ्री माइनस वन ओवर एन. सो नाउ व्हाट वी आर सेइंग इज कि इवेल्युएट इवेल्युएट द फंक्शन एफ एक्स at 3 minus 1 over n, where n is infinite, which means ke you are talking about something which is very close to 3, just slightly smaller, approaching from the left. So very, very large values less than 3. Very, very large values less than 3. 3 se bas just usse niche approaching 3 hai from the left. So this number 3 minus 1 over n, with n going to infinity, is approaching 3 from the left. Approaching 3 from the left. And when you approach 3 from the left, this number is, when you approach 3 from the left here, is jagah pe dekhen, yahan se left se agar approach karte hain, to aapke paas 11 over 12 bhi aata hai. Graph se direct hi aapke paas aa jata hai. Yeah. Now we try to answer this question, ke what is the probability x is equal to 1. The probability x is equal to 1 is equal to the probability that x is less than equal to 1 minus probability x is less than 1. Everyone agrees with that? Ki x is equal to 1 jo hai, wo less than equal to 1 mein se x less than 1 wala nikal da. To aapke paas wo probability bach jayegi jo x takes the value 1. X takes the value 1. So what is this in terms of the CDF? In terms of the CDF, this guy here is nothing but, by definition, this is fx of 1 minus, what is this guy in terms of CDF? Ye CDF ki terms mein hame likhne ke liye limit chahiye hogi. Limit chahiye hogi, limit n going to infinity fx of 1 minus 1 over n. Ye 1 jo hai, ye yahan pe aa gaya. 1 minus 1 over n. So something which is very, very close to 1, approaching from the left. Approaching from the left. So this is going to be fx of 1. What is fx of 1? fx of 1 is 2 by 3. Ye to usne hame graph mein diya hua. fx of 1 is 2 by 3. Oops. Is 2 by 3. This number 2 by 3. Ye number 2 by 3 hai aapke paas. So ye wala number aapke paas aa gaya. fx of 1 minus limit n going to infinity fx of 1 minus 1 over n. So, phir aapne fx ko 1 pe evaluate karna hai, lekin just slightly less than 1. And slightly less than 1, approaching from the left, is this guy. Is this guy here. Aur ye wala circle hai aapke paas. Theek hai? Which is 1 by 2. So, this is turning out to be 1 over 6. Ye 1 over 6 aa gaya. Ek sawal aur puchte hain isme. एक सवाल और पूछते हैं. व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी एक्स इज ग्रेटर देन 1 ओवर 2. ये भी सीडीएफ से पढ़ना है, और ये भी हमने ऊपर निकाला कि प्रोबेबिलिटी एक्स ग्रेटर देन बी इज इक्वल टू 1 माइनस एफ एक्स ऑफ बी. ओके, सो दिस इज इक्वल टू एफ एक्स ऑफ, ओप्स सॉरी, 1 माइनस एफ एक्स ऑफ 1 ओवर 2. And what is fx of 1 over 2? 1 minus, what is fx of 1 over 2? fx of 1 over 2. 1 over 2 is somewhere here. 1 over 2 is somewhere here. And this is your straight line. So this is 1 over 2 or 1. This is its equal. So this should be equal to 1 over 4.
So this should be 1 over 4. So this would be equal to 3 over 4. Okay. One final question about this guy is, what is the probability that X takes a value between 2 and 4, greater than 2, less than equal to 4? ये भी हमने ऊपर निकाला था कि A से greater हो और B से less than equal to हो. This is equal to fx of 4 minus fx of 2. So fx of 4 is 1. fx of 4 is 1. fx of 4 is 1. Okay. And fx of 2 is this guy, which is 11 over 12. So this is going to be 1 minus 11 over 12, which is equal to 1 over 12. So क्या हमने किया यहाँ पे, प्रोबेबिलिटी के बेशुमार क्वेश्चन है, वो सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं वो CDF के टर्म्स में ट्रांसलेट हो जाएंगे. कहीं पे ये n वाला बिजनेस आएगा, कहीं पे नहीं आएगा. सो आपने बस मेक श्योर करना है कि वो आप थोड़ी सी प्रैक्टिस के साथ ही आ जाएगा. देर आर कपल ऑफ क्वेश्चन इन द होमवर्क जो आप कर लेंगे तो यू विल हैव द एक्सपर्टीज के आप ये कैलकुलेट कर सकें कोई भी प्रोबेबिलिटी क्वेश्चन बाय जस्ट लुकिंग एट द CDF. So now I'm going to talk about something which we use every day. Sir, a question tha. Ji ji. Sir, ye jo CDF tha, isme 0 se 1 ke beech mein continuum of values thi, lekin aage se discrete thi, to iski koi real life example ho sakti hai ki is tarah ka aapke paas actually case bhi aaye? Example ho sakti hai bilkul iski ke aap, let's say ke aap बिट्स भेज रहे हैं, बाइनरी बिट्स जो होती हैं कंप्यूटर में, हर चीज जो स्टोर होती है बिट्स की शक्ल में होती है, जीरो और वन, तो आप जीरो और वन, जीरो और वन भेज रहे हैं, तो या जीरो भेजेंगे या वन भेजेंगे. उसके अंदर कुछ आपके पास भेजने के लिए कोई तरीका होना चाहिए कि आप लेट्स से इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स भेज देते हैं, तो प्लस 5 वोल्ट भेज रहे हैं और माइनस 5 वोल्ट भेज रहे हैं. तो इसका मतलब है कि जो सेंडर है वो या प्लस 5 वोल्ट भेजता है या माइनस 5 वोल्ट भेजता है. इफ एवरीथिंग गोज वेल तो रिसीवर को भी प्लस 5 रिसीव होगा या माइनस 5 रिसीव होगा, ठीक है. लेकिन इशू ये होता है कि जब आप ये भेजते हैं तो उसमें कुछ नॉइज ऐड हो जाता है, एंड दैट नॉइज इज अ कंटीन्यूअस रैंडम वेरिएबल. व्हेन यू ऐड अ कंटीन्यूअस रैंडम वेरिएबल टू अ डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल जो प्लस 5 और माइनस 5 दो ही वैल्यूज ले सकता था, तो देन यू एंड अप गेटिंग ए रैंडम वेरिएबल व्हिच इज अ मिक्स ऑफ कंटीन्यूअस एंड डिस्क्रीट. तो जब नॉइज ऐड होगा, आपने भेजा था प्लस 5 तो आपको मिल रहा होगा 4.92 या 5.0764 और डेसिमल के बाद जितना मर्जी हो सकता है. तो अगर आपने माइनस 5 भेजा था तो हो सकता है आपको मिल रहा हो माइनस 5.19643 या माइनस 4.76 समथिंग. सो दैट मींस के आप तो यहां से डिस्क्रीट भेज रहे थे, लेकिन उसके अंदर कोई एक नॉइज ऐड हुआ है जिसकी वजह से वो एक मिक्स रैंडम वेरिएबल बन गया. वी विल टॉक अबाउट दैट टुवर्ड्स द एंड ऑफ द कोर्स. अभी जरा थोड़ा उसका वेट करना पड़ेगा, ठीक है. ठीक है, थैंक यू. जी जी. सो एक्सपेक्टेड वैल्यू. जी सर, मेरा क्वेश्चन है कि आपने जो रैंडम वेरिएबल का किया कंटीन्यूअस का, तो उसका शेप भी आपने उसी तरह बनाया जिस तरह उससे पहले डिस्क्रीट का किया था, उसमें भी स्टेयर शेप थी? नहीं, ये कंटीन्यूअस नहीं है. दिस इज मिक्स्ड रैंडम वेरिएबल. ये वाला जो पोर्शन है इसका, ये कंटीन्यूअस है, और ये वाला जो पोर्शन है ये डिस्क्रीट बता रहा है. ठीक है, ओके. जब भी जंप्स आएंगी तो आपके पास डिस्क्रीट का कंपोनेंट जरूर होगा, थोड़ी बहुत डिस्क्रीटनेस जरूर होगी. जब भी जंप आएगी, जंप का मतलब है कि दिस इज द प्रोबेबिलिटी एक्स टेक्स अ वैल्यू. ये वाला जंप अगर आ गया, एक्स टेक्स अ वैल्यू 2. ठीक है, अगर जंप नहीं आ रही है, सडन जंप नहीं आ रही है, इनफाइनाइट स्लोप वाली जंप नहीं आ रही है, तो इसका मतलब यह है कि वो प्योर कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल है. CDF of a pure continuous random variable could be something like this. ये मैं draw करके देता हूँ. Example सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि एक pure continuous random variable का CDF इस तरह का हो सकता है. ये गया और ये 1 पे चला गया. ये 0 है और ये infinity पे जाके ये 1 को touch कर देता है. ठीक है? This is an example of a continuous random variable. कहीं पे भी इसमें infinite slope वाली jump नहीं आ रही है, किसी भी जगह पे. ठीक है? Alright, expected value. What is expected value? Average value. जो class में लोगों के scores आए हैं, उसकी average calculate कर लें, and you are done. ठीक है? So
what is the expected value? Expected value. Let's say that x is a random variable with PMF px of x. इस सिंबल का क्या मतलब है? इस सिंबल का मतलब है कि x is a random variable with PMF given by this. X is a random variable with PMF. इसका इसको ऐसे शॉर्ट में लिखते हैं, ठीक है? So expected value of x, या कभी-कभी उसको m under subscript में x भी लिख देते हैं, ऐसे भी लिख देते हैं. This is equal to the summation. This is equal to the summation of x over all pxx. And of course, this is whenever px x greater than 0. Equal to 0 को तो आप कर देंगे, तो वो करने की जरूरत ही नहीं है, वो तो वैसे ही नंबर 0 हो जाएंगे. एग्जांपल देते हैं. ऑफ कोर्स एग्जांपल के बगैर गुजारा नहीं होगा. सो लेट्स से के px 0 आपके पास 1 over 2 है और px 1 जो है वो भी 1 over 2 है. सो एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ x आपकी क्या होगी? टेक्स अ वैल्यू 0 with probability 1 over 2. Takes a value 1 with probability 1 over 2. So this would be equal to summation. So 0 into 1 over 2 plus 1 into 1 over 2. This is equal to 1 over 2. Easy? Okay. एक और एग्जांपल देखते हैं. P capital Z of 5 is equal to 1 over 4. P capital Z of 7 is equal to 3 over 4. So एक random variable है Z, उसकी एक्सपेक्टेड वैल्यू फाइंड करें. उसका प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन ये ऊपर दिया हुआ है. प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन दिया हुआ है. टेक्स अ वैल्यू 5 विद प्रोबेबिलिटी 1 ओवर 4. टेक्स अ वैल्यू 7 विद प्रोबेबिलिटी 3 ओवर 4. सो दिस वुड बी 5 विद 1 ओवर 4 प्लस 7 विद 3 ओवर 4. सो जो भी इसका आंसर निकलता है 26 ओवर 4. एक और एग्जांपल करते हैं. जी जी सर, ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि हमें प्रोबेबिलिटीज सारी ना दी हुई हो, कि लाइक जो है इट्स नॉट समिंग अप टू 1, लाइक हमें दो दिए हुए हो एंड द थर्ड वी नीड टू कैलकुलेट बाय सम वे. अगर तीसरी आपने निकालनी हो ना, सिर्फ तीन ही अगर हैं और तीसरी आपने निकालनी हो, तो वो 1 में से उन दोनों का सम माइनस कर देंगे. अगर बहुत सारी मिसिंग है तो फिर नहीं निकाल सकते. जब तक पीएमएफ नहीं बताएंगे, जब तक पीएमएफ पूरा नहीं बताएंगे, उस वक्त तक आपको रैंडम वेरिएबल के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं होगी. कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं होगी तो उसके बारे में आप बहुत सारे सवाल शायद जवाब नहीं दे सकेंगे. ठीक है, सही. थैंक यू. ठीक है. सो एग्जांपल, टॉस अ डाइस. एक डाइस को टॉस करते हैं, ठीक है. डिफाइन अ रैंडम वेरिएबल. डिफाइन अ रैंडम वेरिएबल x to be equal to square of the face. Square of the face. जो भी आया, 5 आया तो 25 random variable value ले लेगा, 6 आया तो 36 लेगा. x क्या values ले सकते हैं? Answers in the chat window. Answers in the chat window. What values x can take? What values x can take? X can take value 1, of course, 1 का square 1 है, ठीक है. 4, 9, 16, 25 and 36. ठीक है, ये values ले सकते हैं. What is expected value of x? X takes the value 1 with what probability? X takes the value 1 with probability 1 over 6. So this would be 1 over 6 into 1 plus 1 over 6 into 4 plus dot dot. Ye sara ka sara 1 over 6 into 36. This turns out to be 15.167. Ye aapka random variable, ye value leta hai. Now, I'm going to quickly talk about function of a random variable. Last time हमने ये बताया था आपको कि random variable itself एक function होता है, एक mapping होती है जो outcomes को real line पे map कर देती है. तो function क्या होता है? Function real line को real line पे map करता है. तो इसका मतलब है कि function of a random variable is also a random variable, क्योंकि असल में तो outcomes होंगी जो पहले एक जगह पे map होंगी और उसके बाद दूसरी जगह पे map होंगे. तो really a function of a random variable is also a random variable. Is also a random variable. So let's say कि y is equal to small g of x. Y is a random variable, x is a random variable. Y is random variable and x is a random variable as well. So then y is also a random variable. So y is
a random variable, okay, it will have PMF and PCDF. इसका probability mass function भी होगा और CDF भी होगा. कैसा होगा? X से मिलता जुलता होगा? I don't know. हमें पता नहीं है. वो depend करता है कि ये function कैसा है. Depend करता है कि ये function किस तरह का है. ठीक है? So let's say कि example आपको देते हैं. Px of x is equal to minus 1, 0, plus 1. यानी x जो values ले सकता है वो minus 1, 0, plus 1 ये values ले सकता है. Minus 1 ले सकता है, 0 ले सकता है, plus 1 value ले सकता है. ये value ले सकता है with certain probabilities. So with probability 1 over 3. ये तीनों जो हैं 1 over 3 के साथ ले सकता है. Let's say ये इसका probability mass function है. This is Px of x. All 1 over 3. What is expected value of x? So it takes minus 1 with 1 over 3 plus 0 with 1 over 3 plus 1 with 1 over 3 turns out to be 0. Expected value of x is 0. Define y as modulus of x. Modulus of x. Okay? What that means is कि अब y का probability mass function कैसा लगेगा? मुझे बताएं कि when x is 0, what is y? When x is 0, what is y? When x is 0, y is also 0. This was small x and this is small y. When x is 0, y is 0. When x is plus 1, y is plus 1. And when x is minus 1, what is y? Y is still plus 1. Ye phir bhi plus 1 hi hoti hai. Kyun? Kyunki ye modulus of x hai. Modulus of x hai. So y takes only two values. It takes the value 0 with probability 1 over 3. With probability 1 over 3. Kyunki x ki wahi probability hai. It takes a value 1 whenever x takes the value plus 1 or when x takes the value minus 1. Y will be plus 1. Y will be plus 1 when x is plus 1. और x is minus 1. ये दो अलग-अलग इवेंट हैं. X is minus 1, x is plus 1. दोनों की probabilities add होंगी, तो ये आपके पास आ जाएगा PMF 2 over 3. Okay. What is expected value of y? The expected value of y is going to be 1 over 3 into 0 plus 2 over 3 into 1, which is equal to 2 over 3. So, expected value of a function of random variable. Expected value of a function. Let g of x is equal to y. Y is a function of this random variable. Y is a function of this random variable. Then expected value of y, ye ab yahan pe main proof nahi karunga, isko hum chhodenge, book se aap proof dekhenge. Expected value of y would be equal to g of x into p x of x. G of x into p x x. Okay. For y is equal to some g of x. Okay. Iski example abhi dikha dete hain aapko. So example. Y is equal to a x plus b. Then expected value of y would be equal to a times expected value of x plus b. A times expected value of x plus b. Okay. Now, I'm going to define something which is called a moment. Moment define karte hain. What is a moment? Expected value of x is first moment. Is first moment of x. Expected value of x power 2 is second moment of x. Expected value of x power n is nth moment of x. So expected value of x, humne dekha tha, ki it's summation upon all x, x into p x x. Probability ko uski value se multiply kar dete hain. Aise expected value find ki thi. What is going to be expected value of x square? Expected value of x square would be
x की जगह पे ये x square आ जाएगा, because x square is a function of x. X square is a function of s. X is a function of x. Okay. Now, this is called the second moment of x. It's the nth moment of x is e to the x power n. The e to the x power n similarly is going to be x x power n p x x. Okay. Now, these moments are around zero. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये कि आप x की पावर कुछ ले रहे हैं, x में से कुछ माइनस नहीं करके ले रहे हैं, ठीक है? So expected value of x minus a whole square is the second moment of x around a. Second moment of x around a. और a को जीरो अगर कर देंगे तो वो expected value of x square बनेगा, तो that would be around zero. This is the second moment of x taken around a. Now, second moment of x around its expected value is called variance. उसको variance कहते हैं. तो by definition variance क्या हो जाएगी? Variance of x, ऐसे लिखते हैं इसको, variance of x is the second moment of x around expected value of x. See, this expected value of x is a constant. Expected value of x is a constant. So ye a jis tarah ek constant tha, bilkul isi tarah expected value of x is also a constant. Now I'm going to give you one example. Let x is a random variable. Is a random variable with mean or expected value 3 and variance 2. Okay. Let me ask you, what would be the mean and variance of 4x plus 7? पहले मैं आपको ये क्वांटिटेटिव एक्सप्लेनेशन दूंगा और फिर इसको सॉल्व करेंगे. क्वांटिटेटिव एक्सप्लेनेशन ये है कि लेट्स से कि एवरी स्टूडेंट इन द क्लास गेट्स अ स्कोर ऑन क्विज 4, ठीक है? अगर मैं हर एक के स्कोर में 2-2 ऐड कर लूं, अगर 2-2 हम ऐड कर लें, ओके, तो इसका मतलब है कि क्लास का मीन जो है वो 2 से बढ़ जाएगा. Everyone agrees with that, कि हर student के score में अगर 2 add कर दें, तो class का mean जो है वो exactly 2 से बढ़ जाएगा. Standard deviation को क्या होगा? Standard deviation को कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ mean बढ़ जाएगा, ठीक है? So expected value of 4x plus 7, ये हम कैसे निकालेंगे? अगर मैं आपसे कहूं कि एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स प्लस टू क्या होगी, वो एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स प्लस टू जो होगी वो एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स प्लस टू हो जानी चाहिए, ठीक है? व्हाट वुड बी द एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ 4x plus 7? 4x plus 7 में, नाउ लेट मी आस्क यू दिस, कि लेट्स से हर स्टूडेंट के स्कोर को मैं 2 से मल्टीप्लाई कर देता हूं. हर स्टूडेंट के स्कोर को 2 से मल्टीप्लाई कर देता हूं. व्हाट वुड हैपन टू द क्लास मीन? द क्लास मीन विल गेट मल्टीप्लाइड बाय 2. अगर मैं 3 ऐड कर देता हूं हर एक स्टूडेंट के स्कोर में, द क्लास मीन विल इंक्रीज बाय 3. सो बाय द सेम टोकन, द एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ 4x plus 7, दिस वुड बी 4 टाइम्स एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ x plus 7. इसका मैथमेटिकल प्रूफ कर सकते हैं? प्रूफ के लिए सी बुक. बहुत सिंपल सा प्रूफ है, लेकिन यहां पे मैं आपको इंट्यूटिव एक्सप्लेनेशन देना चाहता हूं कि अगर क्लास के स्कोर में आप किसी चीज से मल्टीप्लाई कर दें तो उसी फैक्टर से आपका मीन बढ़ जाता है, और अगर कोई चीज ऐड कर दें तो उसी वैल्यू से मीन इंक्रीज हो जाता है. व्हाट अबाउट द वेरियंस? सो वेरियंस ऑफ
4x plus 7. मैं उसी तरह से क्वेश्चन करता हूँ. लेट्स से कि एवरी स्टूडेंट इन द क्लास, हर एक को मैं दो पॉइंट्स ऐड कर देता हूँ. क्लास की वेरियंस पे कोई फर्क पड़ेगा? क्लास की वेरियंस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा. क्लास की वेरियंस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर हर स्टूडेंट के स्कोर में 2, 2, 2, 2 ऐड कर दें. ठीक है, वट अबाउट वट वुड हैपन टू द वेरियंस इफ आई मल्टीप्लाई योर स्कोर्स बाय 3? अगर हर स्टूडेंट के स्कोर को 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो स्टैंडर्ड डेविएशन 3 से बढ़ जाएगी. जो डेव लोग पूछ रहे होते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन 3 के फैक्टर से बढ़ जाएगी. वेरियंस इज स्क्वायर ऑफ दैट, वेरियंस इज स्क्वायर ऑफ दैट, तो वेरियंस 9 के फैक्टर से बढ़ जाएगी. सो इसका प्रूफ हम नेक्स्ट टाइम करेंगे भी. सो दिस वुड बी 4 स्क्वायर वेरियंस ऑफ एक्स प्लस नथिंग, प्लस नथिंग. ये 7 जो है ये गायब ही हो गया, 7 का कोई इंपैक्ट ही नहीं है. सो हर स्टूडेंट के स्कोर में अगर हम एक कांस्टेंट ऐड कर दें, इट डज नॉट चेंज द स्टैंडर्ड डेविएशन और द वेरियंस ऑफ द क्लास. हर स्टूडेंट के स्कोर को 5 से मल्टीप्लाई कर दें, इट इंक्रीजेस द स्टैंडर्ड डेविएशन बाय अ फैक्टर ऑफ 5 एंड द वेरियंस बाय अ फैक्टर ऑफ 25. सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड दीज रिलेशंस. We will have a very quick review of these relationships in the next lecture as well. So, आज यहीं पे अभी stop करेंगे. कोई questions हैं तो वो जरूर पूछ लें. Excuse me, sir. जी जी. Sir, जो expected value हमारी आती है. जी जी. So it doesn't need to be one of the values of like the possibilities of x, like जैसे हमने ऊपर वाली example एक की थी. जी. उसके अंदर when we were tossing a dice and हमारी expected value आई थी like 15.167. हाँ. So like it's not one of the possibilities but still it can be our expected value. जी जी, it can be our expected value. This is absolutely true. अगर आप dice roll करें और आप कहेंगे square नहीं लेते, एक random variable define कर देते हैं जो वही value ले रहा है, 1, 2, 3, 4, 5, 6. What is the expected value of x? 1, 2, 3, 4, 5, 6 को add करें और 1/6 से divide करें तो आपके पास answer आएगा 3.5. 3.5 आंसर आ जाएगा, which is not one of the values that you will see on the dice. So this is perfectly all right if the expected value is not one of the values that the random variable can take with certain probability. क्योंकि this is expected value is not the a value that the random variable will take. It's the value that you expect. What is the most likely value that you will see on average? आपके पास ये क्या चीज आएगी? This is on average. Infinite times अगर experiment को repeat करेंगे तो आपके पास random variable की क्या value आएगी? वो value बताता है ये. All right, thank you. जी जी. और किसी का question? Sir, can we say के expected value and mean are the same? Exactly the same. Mean value, average value, expected value, they are exactly the same. रैंडम वेरिएबल के केस में हम जो डिफाइन कर रहे हैं वो बिल्कुल एग्जैक्टली यही चीज होती है. आप चार नंबर्स जो हैं, अगर आपको चार फिक्स नंबर दिए हुए हैं, आपसे उनका भी मीन मालूम कर सकते हैं ना. आप उन चार नंबर को ऐड करते हैं, चार से डिवाइड कर देते हैं. बट रियली आप पता क्या कर रहे होते हैं? आप ये कर रहे होते हैं, आप कहते हैं यार ये चारों नंबर में से जो है ना हर एक को पिक करने की पॉसिबिलिटी जो है ना वो 1/4 है, तो 1/4 से हर वैल्यू को मल्टीप्लाई कर देते हैं और ऐड कर देते हैं. तो वो इक्विवेलेंट बात ही है कि आपने जो है वो चारों नंबर्स जो आप जिनका मीन निकालना है उनको चारों को ऐड करके चार से डिवाइड जो कर रहे हैं. सो बेसिकली आप उनको उनकी जो रिस्पेक्टिव प्रोबेबिलिटी है 1/4 प्रोबेबिलिटी ऑफ पिकिंग ईच नंबर आप उससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं और सबको ऐड अप कर रहे हैं. तो सेम चीज है बिल्कुल. Expected value, average value, mean value, exactly the same. तो जो denominator में हम divide करते हैं वो actually वो probability से आती है. जी sorry? Sir जो denominator में like total number हम divide करते हैं pairs से, अगर चार बंदों की हम calculate करते हैं, तो actually वो probability होती है 1/4. हाँ वो basically 1/4 उसकी probability है आप multiply कर रहे होते हैं. Okay. ठीक है ना. और यहाँ इस केस में तो चार नंबर हैं, सबकी प्रोबेबिलिटी हमने कहा के बराबर ही कर दी है, लेकिन वो डिफरेंट भी तो हो सकती हैं. हमने तो रैंडम वेरिएबल का प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन पूरा का पूरा डिफाइन कर दिया, जो एक बड़ी जनरलाइज्ड चीज है. उसमें प्रोबेबिलिटी जरूरी नहीं है कि वो एक्स टेक्स अ वैल्यू विद सर्टेन प्रोबेबिलिटी, कोई वो डिफरेंट भी हो सकती है. वो मैं आपको ये एग्जाम्पल दिखाता हूँ. ये जो हमने एग्जाम्पल ऊपर की है, इन दिस एग्जाम्पल देखें, x जो डिफरेंट वैल्यूज ले रहा है वो इक्वल प्रोबेबिलिटी से नहीं ले रहा. इसमें आप ये नहीं कह सकते कि x की एवरेज वैल्यू निकालें
तो 1, 2, 3, 4 इन चारों को ऐड करके 4 से डिवाइड कर दें, वो नहीं कर सकेंगे. व्हाई? बिकॉज़ x टेक्स द वैल्यू 1 विद हायर प्रोबेबिलिटी, टेक्स द वैल्यू 2 विद स्लाइटली लोअर, टेक्स द वैल्यू 3 विद समवट लोअर, 4 विद समवट लोअर प्रोबेबिलिटी. ठीक है, इक्वल प्रोबेबिलिटी नहीं है यहां पे. अब हम कह रहे हैं कि हम जो है कोई चार नंबर जो है आपके, आपने जो है ना वो ऐसे करना है कि नंबर 1 जो है वो 50% ऑफ द टाइम सेलेक्ट हो जाए. ठीक है, तो हम बायस कर रहे हैं यहाँ पे सैंपलिंग को. जी, किसी और का क्वेश्चन? शायन, आपका क्वेश्चन है? यस सर. सर, कैन यू प्लीज एक्सप्लेन द एग्जांपल वी डिड इन द एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ फंक्शन ऑफ आरवी. जी यस सर, दिस वन, ये जो y = ax + b लिखा हुआ है. y is equal to ax plus b जो लिखा हुआ है, ठीक है, कि मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ. देखें, ये भी हमने आपको बताया कि एक रैंडम वेरिएबल है x, और उसको हमने किसी नंबर से मल्टीप्लाई किया है, कांस्टेंट नंबर से. a is constant, b is constant, a b constants. ठीक है, so किसी रैंडम वेरिएबल को जब आप एक कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो उसकी एक्सपेक्टेड वैल्यू भी उस कांस्टेंट से मल्टीप्लाई हो जाती है. इसका प्रूफ हम नेक्स्ट टाइम कर लेंगे, लेकिन वैसे बहुत आसान प्रूफ है. या मैं आपको एक लाइन के अंदर यहाँ पे बता सकता हूँ कि आपको पता है कि एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स क्या होती है, समेशन अपॉन ऑल एक्स एक्स इंटू पी कैपिटल एक्स ऑफ स्मॉल एक्स. ये डेफिनेशन है एक्सपेक्टेड वैल्यू की, कि वैल्यू ऑफ द रैंडम वेरिएबल मल्टीप्लाइड विद द कॉरस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी, उन सबको एड अप कर ले, ये एक्सपेक्टेड वैल्यू है. अगर मैं कहूं कि एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ए एक्स आपने मालूम करनी है, तो यानी इसमें आप ये जो ए है, हर वैल्यू ऑफ द रैंडम वेरिएबल जो है वो किसी और कांस्टेंट से मल्टीप्लाई हो गई है. सो दिस वुड बी इक्वल टू समेशन ऑफ एक्स ए टाइम्स एक्स पी एक्स ऑफ एक्स. ठीक है, तो इसमें से ए समेशन से बाहर आ जाएगा और आपके पास अंदर जो है वो यही रह जाएगी. अंदर आपके पास a टाइम्स एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ x ही रह जाएगी. इसी तरह से अगर कोई b ऐड कर देते हैं, x प्लस b कर देते हैं, सो एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ x प्लस b, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ x प्लस b, दिस वुड बी इक्वल टू समेशन अपॉन ऑल x, x प्लस b p x x. तो ये भी मैं अलग कर सकता हूँ दो समेशन में. कैसे? Summation upon x, x px x plus summation upon x b px x. ये जरा छोटा हो गया लिखते लिखते, लेकिन ये हम next time जरा इसको थोड़ा और करेंगे. तो if you look at it, तो ये जो है पहली वाली term इसके अंदर, this first term is expected value of x and the second term is just b. Why? Because b summation से बाहर आ जाएगा और आगे आपके पास जो बचेगा summation upon x px, which is the PMF का summation. और PMF का समेशन हमेशा 1 होता है. सो दिस इज इक्वल टू b, दिस इज सिंपली इक्वल टू b. b को समेशन से बाहर निकाल दें और आगे आपके पास समेशन अपॉन x, द सम ऑफ ऑल प्रोबेबिलिटीज इन द PMF, वो है वो 1 होती है आपके पास. सो दिस वुड बी b. तो उससे हम ये प्रूव कर सकते हैं वेरी इजीली, जो हम नेक्स्ट टाइम कर भी लेंगे, कि y इज इक्वल टू ax plus b अगर है तो एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ y आपके पास e टाइम्स एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ x plus b आ जाएगा. Okay, sir, I got it. Thank you. ठीक है, जी जी. इब्राहिम, yes. Sir, I didn't quite understand ये moments से क्या मतलब है. What does a moment mean in this case? So expected value of x जो है ये first moment कहलाता है. उसका नाम हमने दे दिया, first moment है. Expected value of x square उसको हमने second moment कह दिया. Expected value of x n nth moment कह दिया. All of these moments are calculated around zero. क्यों? जीरो के अराउंड क्यों है कि अगर आप ये देखें एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स स्क्वायर, इसको मैं लिख सकता हूं एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स माइनस जीरो होल स्क्वायर, एक्स माइनस जीरो होल स्क्वायर. ठीक है, सो आप मोमेंट कैलकुलेट कर सकते हैं अराउंड एनी वैल्यू. सो एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स माइनस जीरो स्क्वायर इज द सेकेंड मोमेंट ऑफ, इज डिफाइंड एज द, इसका हमने नाम रखा हुआ है, इज डिफाइंड एज द सेकेंड मोमेंट ऑफ एक्स अराउंड जीरो. This is the nth moment of x around zero. ठीक है, तो
expected value of x minus a square is the second moment of x around a. और जब a को मैं expected value of x एक constant के equal ले लूं, तो इसको हम variance के तौर पर define करते हैं कि when you take the second moment of x, this is second moment of x around this constant which is equal to the expected value of x, then this is called the variance of x. What that means is, ये आपको बताता क्या है physically ये बताता है कि what is the tendency of x? What is the tendency of x to move far away from the mean value? अगर एक random variable है, वो हमेशा mean value के equal value लेता है, तो ये आपके पास उसकी variance zero आएगी. उसकी variance आपके पास zero आ जाएगी. Why zero आएगी? क्योंकि वो random variable x minus expected value of x will always be zero. Will always be zero. अगर random variable अपनी mean value से हिलता ही नहीं है, जब भी experiment करते हैं कि value आ जाती है, तो हमें जो है कॉमन सेंस ये बताती है कि उसके अंदर वेरिएंस ही कोई नहीं है. जब उसके अंदर वेरिएंस ही कोई नहीं है, सो दैट मींस कि वो रैंडम वेरिएबल एक फिक्स्ड वैल्यू के ऊपर ही खड़ा हुआ है. वो उसकी वही मीन वैल्यू है, ठीक है. लेकिन जब वो मीन जब एक्सपेरिमेंट को बार बार रिपीट करते हैं, वो रैंडम वेरिएबल मुख्तलिफ वैल्यूज लेकर आता है. अगर वो मीन वैल्यू से दूर दूर भागती है, दूर दूर की कोई वैल्यूज नजर आ जाती है, तो ये जो स्क्वेयर होगा और डिफरेंस ऑफ स्क्वेयर जो है, ये बड़ी वैल्यूज होंगी. जब ये बड़ी वैल्यूज होंगी, तो साथ उनकी जो एक्सपेक्टेशन जब हम निकालते हैं, इसीलिए हम उसको वेरिएंस कहते हैं कि वेरिएंस गिव्स यू दिस इंफॉर्मेशन हाउ फार अवे द एक्स हैज द टेंडेंसी टू इन एन इंस्टेंस हाउ फार अवे कैन एक्स बी फ्रॉम इट्स एक्सपेक्टेड वैल्यू. वो अपनी एक्सपेक्टेड वैल्यू से कितनी दूर की वैल्यूज आपको बता सकता है, कितनी टेंडेंसी है उसकी. दैट इज टेंडेंसी इज कैप्चर्ड बाय द वेरिएंस, ठीक है. इसीलिए क्लास में अगर स्कैटर बहुत ज्यादा हो, स्कोर्स बहुत ज्यादा स्कैटर्ड हो, तो वेरिएंस ज्यादा होती है. अगर सारे क्लास का जो है वो स्कोर्स जो है वो बस आसपास ही हो एक दूसरे के, तो वहां पे वेरिएंस जो है कम हो जाती है. एंड वेरिएंस इज नथिंग बट द स्क्वायर ऑफ द स्टैंडर्ड डेविएशन. स्क्वायर ऑफ द स्टैंडर्ड डेविएशन. ओके सर, अंडरस्टूड, थैंक यू सो मच. ठीक है जी, और किसी का सवाल? सर मेरा सवाल था अहमद जुबैर, आप फिर आपके बाद अबीहा और फिर उसके बाद ताहा. जी, जो आखिरी अपनी लाइनें लिखी थी, कैन यू प्लीज शो देम, मैं देखना चाह रहा हूं. जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. ये आपने एग्जांपल लेट एक्स इज अ रैंडम वेरिएबल लिखा है. जी जी, रैंडम वेरिएबल विद मीन इक्वल टू 3 एंड वेरिएंस इक्वल टू 2. हां जी, मीन इक्वल टू 3 एंड वेरिएंस इक्वल टू 2. ठीक है, तो मीन उसका 3 है और वेरिएंस जो है वो 2 है. Sir, can you please explain that limit वाली thing again जो हमने ऊपर की थी? Limit वाली चीज, बिल्कुल, absolutely. देखें, आपको जो है वो CDF दिया हुआ होगा और CDF का ग्राफ आपके पास अवेलेबल होगा. ये वाला ग्राफ आपके पास अवेलेबल होगा. ये नजर आ रहा है अभी? Yes, sir, नजर आ रहा है. ये CDF का ग्राफ आपको दिया हुआ होगा और आपसे रैंडम वेरिएबल के बारे में मुख्तलिफ प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे. व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी एक्स इज ग्रेटर देन 7, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी एक्स इज लेस देन 3, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी एक्स इज बिटवीन 2 एंड 5. इस तरह के सवाल पूछे जाएंगे. आपको ये ग्राफ दिया हुआ होगा CDF का. हमने पहले कहा कि CDF टेल्स यू ईच एंड एवरीथिंग अबाउट द रैंडम वेरिएबल. तो इसका मतलब है, जो भी प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन होगा रैंडम वेरिएबल के बारे में, वो हमें CDF उसका जवाब देना चाहिए. PMF ने भी उसका जवाब देना है, बाय द वे. PMF भी आपको फुल इंफॉर्मेशन रैंडम वेरिएबल के बारे में देता है, तो वो भी हर प्रोबेबिलिटी क्वेश्चन अबाउट द रैंडम वेरिएबल का जवाब देगा. इसी तरह CDF भी एवरी प्रोबेबिलिटी क्वेश्चन दैट यू आस्क अबाउट अ रैंडम वेरिएबल, CDF शुड बी एबल टू आंसर दैट. ठीक है, तो हम कोशिश यही कर रहे थे कि हम CDF के टर्म्स में ये सारे कॉमन प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन लिख लें. सो इफ देयर इज अ क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी एक्स इज लेस देन इक्वल टू बी, मैं ये दूसरा कलर इस्तेमाल करता हूं, x is less than equal to b, by definition this can be read from the CDF. ये तो है ही CDF आपका, तो ये सीधा ग्राफ से रीड कर लेंगे. ठीक है, what is the probability x less than b? ये वो x less than b जो है, this is not the definition of CDF. CDF की definition में x less than equal to आता है, खाली less than नहीं होता, less than equal to होता है. तो how do I express this guy x less than b in terms of CDF?
इसको इन टर्म्स ऑफ सीडीएफ अगर आपने एक्सप्रेस करना हो, एक तो किसी स्टूडेंट ने पहले सवाल किया था कि यार ये तो हम ग्राफ से सीधा सीधा ही देख सकते हैं, वी कैन एक्चुअली ही इज राइट, हम ये ग्राफ से सीधा सीधा देख सकते हैं कि प्रोबेबिलिटी एक्स इज लेस देन बी इज सिंपली दिस नंबर, ये जो भी ये नंबर है, ये नंबर हम पढ़ लें और हमें ग्राफ से पता चल जाएगा। लेकिन मैथमेटिकली इसको देखने के लिए हम कहते हैं कि हम सी डी एफ के ग्राफ से वो वाला पॉइंट लेते हैं विच इज क्लोज टू बी अप्रोचिंग फ्रॉम द लेफ्ट। व्हाई डू आई से कि अप्रोचिंग फ्रॉम द लेफ्ट, बिकॉज दिस इज लेस देन बी, बिकॉज दिस इज लेस देन बी। तो हम क्या कहते हैं इसको, हम इसे कहते हैं कि दिस इज इक्वल टू द प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी एक्स लेस देन बी इज इक्वल टू द प्रोबेबिलिटी कि लिमिट एक्स लिमिट एन गोइंग टू इंफिनिटी, ये लिमिट अभी एक्सप्लेन करता हूँ ये हमने क्यों दी है। तो मैं कहता हूँ कि x less than b को मैं कह देता हूं x less than equal to b minus 1 over n, where n is so large that b minus 1 over n is almost equal to b, is almost equal to b, but approaching from the left, approaching from the right क्यों नहीं करवा रहे, क्योंकि approaching from the left इसलिए करवा रहे हैं क्योंकि हम less than b में interested हैं। अगर approaching from the right होते तो हम वो greater than b वाली चीज में interested हो जाते, ठीक है। So b minus 1 over n is a number which is equal to b, almost equal to b, approaching from the left when n goes to infinity. So, इसलिए हम ये n की limit भी डाल देते हैं यहाँ पे infinity में, ठीक है? So, इससे फायदा क्या हुआ? इससे फायदा ये हुआ कि वो जो हमारा less than वाला sign था यहाँ पे, वो अब हमने less than equal to वाले sign के अंदर change करके ऐसे लिख सकते हैं इसको। Now, limit और probability को अगर interchange करेंगे, because this probability does not depend upon this n, so limit ko humne bahar khench liya, limit ko yahan pe bahar khencha, this is the probability and this probability is now in the form of cdf. ye to definition of cdf hai ki probability x less than equal to something, so this is exactly equal to the cdf evaluated at that something, and that something is b minus 1 over n, theek hai? Aur really if you look at this expression, ye wali expression ko agar dekhen, ye wali this guy here, इस expression को अगर देखें, तो mathematically तो ये sense बना ही रही है, इसको हम figure से वही आसानी से उसी तरह पढ़ सकते हैं कि यहाँ पे b था और ये b से ये left पे बिल्कुल approaching from the left, यहाँ b पे जो भी value आती है वही हमारा answer है, probability x less than b, ठीक है? Does that make sense? Yes sir, thank you very much. जी. अब किसका सवाल था? Sorry. No, somebody help. मैंने बस ये पूछना था कि variance हम expected value के around ही हमेशा define करेंगे या किसी भी value के around कर सकते हैं? हाँ, variance जो है ना, उसकी definition ये है कि आपने जो second moment लेना है, एक तो second moment होगा और around the mean होगा, mean means expected value, जी, ये by definition है, ये by definition है। आप moment define कर सकते हैं किसी और value के around भी, लेकिन उसको फिर हम वेरिएंस नहीं कहेंगे, हम वेरिएंस सिर्फ उसी को कहेंगे जो मीन के अराउंड आपने, मीन के अराउंड सेकंड मोमेंट लिया है, ठीक है? ठीक है सर, थैंक यू। ऑलराइट, ओके, एनी अदर क्वेश्चंस बिफोर आई स्टॉप द शेयर एंड फिनिश द सेशन? नो, वो सारे लोग तो चले गए, सिर्फ तीन चार लोग रह गए, चले, ग्रेट, थैंक यू। ओके जी, ओके, खुदा हाफिज़।